मेरा भाई कल आधी रात को घर आया और आकर बोला मुझे आज वो अंकल मिले जो दिन भर पीते रहते हैं। इतना बोलकर जोर जोर से हंसने लगता है। फिर मैं चिल्लाकर पूछती हूँ तो बताता है कि वो अंकल जो रोज दारू पीते हैं वो एक गाय के पास खड़े थे। मैंने उसको रोक दिया कि ये बाद में बताना, पहले ये बता इतनी रात तक कहाँ था। तो बोलता है दोस्तों के साथ। मैंने पूछा क्यों? तो बोला तुझे पता नहीं है अमेजोन मिनी टीवी और MX प्लेयर एक हो गए हैं। मैं सोच में पड़ गई तो बताता है अब अमेजोन MX प्लेयर को ऐप स्टोर या प्ले स्टोर से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं एंड इस पर के ड्रामा, सी ड्रामा और इटालियन शो हिंदी में मिल जाएंगे। तो मैंने पूछा क्या देखा तूने? बताता है मेरा फेवरेट शो रेडिएंट ऑफिस। एक लड़की जो अपनी जॉब को लेकर स्ट्रगल कर रही है, बार बार फेलियर होने की वजह से वो जीना नहीं चाह रही।